बरसात के मौसम में जब मोर मस्त होकर नाचता है तब उसके पंख टूट जाते हैं। अगस्त के महीने में मोर के पंख पूरी तरह से झड़ जाते हैं और गर्मी यानी ग्रीष्म ऋतु के आने तक ये पूरी तरह से वापिस आ जाते हैं। मोर के पंख को माइक्रोस्कोप पर देखने पर ये कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं जैसे किसी ने इनको बुन रखा हो। शायद इसलिए मोर के पंख इतने खूबसूरत होते हैं।